क्या पता क्या हुआ। तो रोटी खाती तुम। हेलो गाइस, आज हम लोग बनाने वाले हैं चीला रोटी और मेरे साथ है यहाँ पे मिष्टी। मिष्टी मेरे बगल में और ये खा रही है रोटी। क्या क्या खा रही है मिष्टी? और मैं यहाँ बना रही हूँ चीला रोटी। ये देखो, अच्छा नहीं बनाया है। अजीब सा हो गया है ये नहीं पता पलटेगा कि नहीं पलटेगा। ये देख सकते हो आप, अच्छा नहीं दिख रहा है लेकिन अच्छा ही है। और यहाँ पे है इसका सब्जी, ये भी मैं बनाई हूँ। नहीं नहीं, ये भाभी बनाई है। और ये मिष्टी ऊपर चढ़ गई है। क्या कर रही हो बेटू वहाँ पे? क्या खाना? जैम खाना है? जैम जैम खाना है? जैम, चलो नीचे। वेरी गुड, जैम खाना है। यदि हम लोग का बन गया है, अभी हम लोग खाएंगे इसे।